ਭਾਰੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਗੁਜਰਾਤ ਵਿੱਚ ਕਈ ਜਾਨਵਰ ਇਸ ਦੀ ਭੇਟ ਚੜ੍ਹ ਗਏ। ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਅਮਰੇਲੀ ਵਿੱਚ 4 ਹੋਰ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਾਰਨ ਮਰਨ ਵਾਲੇ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੱਧ ਕੇ 8 ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅਮਰੇਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਜੰਗਲਾਤ ਵਿਭਾਗ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਸ਼ੇਤਰੁੰਗੀ ਨਦੀ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬਣ ਕੇ ਹੋਈ ਹੈ। अभी शेर की डेड बॉडी 7-8 मिली है। अभी कितना मिले वो मुश्किल जानना मुश्किल है। अभी क्या है कि गांव वाला सारे ये बुलबुल का जंगल है, जंगल में शोधखोल करते हैं। वो लोग हमको आके बोलते हैं कि यहाँ शेर की बॉडी पड़ी है, यहाँ ये पड़ा है, तो हम जाके उसको देखते हैं। और ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को बोलते हैं हम लोग, तो वो लोग इधर आके इसकी कोई करता है। अभी फॉरेस्ट लोग कोई इधर आया नहीं है। अभी 2 दिन पहले ही कुछ पानी आया था, तो पानी 2 नदियों के मिलन पर हमारे कुछ 10 से 12 शेर उसके बीच में आ गए थे। उसमें कुछ 5 से 6 बच्चे थे, तो बच्चे पेड़ों पर चढ़ गए थे और नीचे उनके माँ बाप जो है नीचे थे। और जैसे ही पानी कम हुआ, हमारे स्टाफ ने उनको सेफर जगह पर निकाल के पहुंचा दिया था। तो ये पूरी प्रक्रिया होती है जिसमें शेरों के ऊपर पूरा ध्यान रहता है, स्टाफ का ध्यान रहता है और शेरों को अपने बचाव का भी पूरा ध्यान रहता है। खबरां दी दुनिया विच आओ, साडे नाल कदे भी किते भी जुड़ो। आपां मिलांगे फेसबुक ते, असीं दिखांगे यूट्यूब ते, सानू फॉलो करो ट्विटर ते। खबरां नाल जुड़े रहो दिन रात।